नो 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 नो। बहुत बेकार खांसी है या कौन से आ गई दुनिया में, कौन से आ गई है। नो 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 नो। क्या होगा भज्जा? अरे बहुत खांसी चल रही है भज्जा, मुँह तो बहुत सैड है। ऐसी तो मुँह है भज्जा। नहीं जो कौन सुखी है जो कोना चला रहा भज्जा। कोई ने चला रहा है तो नहीं देखती, मुँह तो बहुत है। ऐसी तो मुँह है भज्जा, देख तो मुँह तो वाकी खांसी ले गई हानि खवास। अरे ऐसी तो मुँह होता है जो गाँव को जाने क्या होगा इस शादी की मुँह। हाँ जब शादी हो गई, जब बुड़की के लड़का खास सुआ हो गई, जब गाय की अब जामा हो गई बुड़की के लड़का से आज के बाद ना खच्चे। मैं तो क्या बनाऊंगा ना पे मोदी को ने हमें तो ये बनाऊंगा हमने लोग। हाँ तो जरा छा फेंक लेगा खकवा पे सो सब सही हो जाए। मोई तो भेस बीती मैंने पाया भेस नहीं वो तो वही हाथ है में पूरी लड़का। ऐसे ही तो मुँह धा देने, मुँह लाता है 5 नाग है। हाँ मैं मुँह तो 1 नाग है मैंने पाया। तो चलो आ तो गांव में हो शादी के हाल चाल पूछिए। हाँ चलो तो चलो चलो अब गाँव के हाल चाल देखते हैं। अरे हाउ ले ओह नो खांसी है। अरे हमन से ज्यादा ना हमन है बहुत है। अरे तुमसे तो ज्यादा ही है। तुम हो कछु यार दवाई बता दो यार, दवाई कछु हमें तो बहुत ही खांसी है। जाते हैं बैठ जाओ बोलना था 2 चक्का यार बहुत खांसी है। वो भज जाते हैं कछु को पीले पानी में घोल के भज्जा में तो वो है कोलो जाओ में तो पैया सुमुई न खांसी चलत ऐसी हम में तो दूसरा नहीं लो जाओ ये। हां तो सीमेंट पे बार देना था मोर घोल के हम तो भज्जा चल जो सीमेंट पिया दे कौन अपन इतनी खांसी क्या है। चलो तो अपन खांसी तो शादी पे आ गए। खांसी शादी लाल की पीड़ा पूछने का छू नहीं, पुच्ची पीड़ा पूछने का छू नहीं, संतोष से दवाई अनल से दवाई अब की किसे का वाले वो है ना दवाई। शादी खांसी मिटाई नहीं रही है। कुछ कह नहीं पाए कोई दवाई दे दे तो मुँह सुना जब अपने कैलाश चाचा हम बहुत खांसी चलत तो आयुर्वेदिक दवाई दे रहे हैं और तो अपन भी पी लेंगे वो की शादी मिटा दे देंगे और जिते कई फोन मिला तो ते कई फोन मिला तो उसका तो चलो चलो चलो। जब मैंने तो और बहुत दिनों से लीले सा तो इतनी शादी है मैंने तो दी सब 10 दिनों से। नो नो नो। चलो कैलाश चाचा हां चले बैठे होते चलो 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 कैलाश चाचा चलो पानी सुने जा दवाई दे दे भी चलो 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 चाचा राम राम। अरे मुँह पानी मुँह हसी तो कोरोना है। अरे चाचा अब तो मिट जे जड़ी बूटी खा लो आयुर्वेदिक जड़ी बूटी। हाँ खा ली चेक कर लो। हाँ खा लो कराई है। अरे बात दवाई तो कराई होता ही होता। मैंने के जगह दवाई खा वाली पता नहीं। अरे जानी तुमने अबे दई हुई है डॉक्टर ने जान सागू ने अरे हां जा खा के देखा एक दे सारी ना मिट हमने तो खा ली घाव तन मिटी है 2-3 दिन हुआ है खेस पाए तो मैं आज ही खा ले खा लो फिर तुम नहीं लेके आ जाओ अनंत डिंडू भी लेके आ जाओ। हां खा लो तो हां तो चलो हमन चल रहा है। हां चलो तो भज्जा तो मोई खवा ले आ जाओ मैं चलेगा ना आज जाओ चल ले कैलाश खवा जड़ी बूटी दे उकी तो कछु खवाई नहीं आई। अब कुछ आंचा सास कमाएगा हुए हां तो अब रंता दो हां रन दिया वो तो माईगा हां माईगा हां चलो अब अपन घूमे अब अपनी शादी मिटाई गई अपना कॉल है। हां अब कॉल है चलो तो मैं कल के वो स्थान पे आ गए उसे मुझे कछु आराम मिलो तो पता बात दवाई कितने है का पत्ता ला मिल जाता का मुँह तो भगवान सही थी तो उसे जी जाने तो मुँह दही उज्जे तई कहूँ तनक मनक की दवाई पत्ता तो मिल गए जो जबा दवाई मैं जो क्या जंगल में ढूंढ दे मिल जाए तो सही है
उनको नहीं है सोवन को पता के लौट के दे देलो नहीं पता नहीं सोवन को मैं जाके ढूंढ दिया ऐसी दवाई का पता कितना मिलने अरे कहीं पे मुझ चढ़ने हैं नहीं चढ़ पाऊंगा तो कौन शायद ही है चढ़ गए कहीं में चढ़ पे चप्पल गया गई हगांधी तो मैं आ गया तो ही शायद ही कौन पे अब तो हम चढ़ाइए तो हम चढ़ाई आई पलटे चाचा चप्पल टूट गई अभी चप्पल सुधा में क्या कहे में पहले दवाई ढूंढ ले में ऐसा कर रहा है पहला चप्पल हम बूंदा है हम चप्पल तो हगानी रनता दे पहले दवाई ढूंढने दवाई लगी दवाई जो है दवाई और सांस करने पहले से नहीं मुझे बताई कि ये यह दवाई अरे तो मौका जो जब दवाई जो नहीं भाग जा है ले गए थे लगा तो है जाई सी दवाई जा खा के देखा है खा नो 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 भाई कराई है सही करना कोरोना का दवाई कराई बनवाई गई अब नहीं खोने मैं ये चाह दवाई खोने पलंग पे सोए चप्पल टूट गई मुझ की धाई क्या दबो ना तो पैसा नहीं है अब चप्पल टूटी है क्या कहते भज्जा अब तो घर जो हम पलंग पे सूंगे हैं बढ़िया आगे हम जो हम तो वो शादी है भज्जू सही है कि सोए है अजय है तो नु अपने लगा लो नहीं हम कैलाश चाचा लेगा चले गए अपने लगा लो नहीं आए को सही में नहीं आते हाँ अपन तो खांसी को हाल चाल लो पूछ पे लो नहीं आए वे कैलाश लगा लो चले गए अपन लेगा तो देखो आए लो नहीं है अपन नहीं जाने नहीं अब उन लेगा सही में नहीं जाने अपन नहीं जाने अपनों को आ जाओ अपन तो देखो हम तो जी जाओ गए चलो चलो तो अपन जाओ तुमने सीमेंट पियो तो फिर कछु भाव है हां नहीं पियो तो वो हमन हो पे वो रहते हैं अरे मैं जब ये समझ में कैलाश को थई थी जड़ी बूटी सुबह ले आए कैलाश की पूरी शायद मिट गई कोरोना होगा तो उनको पर मिट गया तो हमने एक दे दी थी वो मिट गई अब दूसरी बे हमने दैला नहीं ना अब हमन तुम्हारे इलाज लाए आए हैं हां तो चल रहे हां जा रहे हमन चलो चलो आ जाओ शाम के आए हैं